अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और जहाँ भी रहें आप लोग खुश रहें। और आज अगर बात की जाए मौसम की, तो मौसम जो है वो मुसलसल खुश्क है। एक टाइम था कि मुसलसल नवंबर दिसंबर में बारिशें जो हैं वो शुरू हो जाया करती थीं, लेकिन पिछले चंद सालों से बारिशों का सिलसिला जो है वो कम है। और अब दिसंबर भी तकरीबन आधा हो चुका है, पिंडी में तकरीबन एक ही बारिश जो है वो अभी हुई है। और मौसम मुसलसल खुश्क है, जिसकी वजह से गले में खराश, खांसी, रेशा और सीने में जकड़न और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। और यानी एक किस्म का एलर्जी का सा माहौल जो है वो है। और पंजाब में अगर देखा जाए तो फोग जो है वो भी ज़्यादा है। तो इसकी वजह से सांस की जो प्रॉब्लम है वो पाई जाती है बच्चों में ख़ास तौर पे और बड़ों में अमूमन। तो इसके लिए यकीनन हर शख्स जो है वो कोई ना कोई इलाज करता है, लेकिन मेरी आज आपसे एक टिप है। और वो टिप ये है कि आप कोई भी खांसी या शरबत जो है वो इस्तेमाल करते हैं, तो उसको आप थोड़ा सा नीम गर्म पानी लेके अगर आप उसमें इस्तेमाल कर लें तो वो आपको ज़्यादा फ़ायदा देगा। अगर आप सुबह के टाइम या शाम के टाइम दो टाइम इस्तेमाल करने बच्चे हैं तो वो कुछ चम्मच नीम गर्म पानी ले लें, बड़े हैं तो वो आधा कप नीम गर्म पानी ले लें और उसमें जो अपनी मतलूबा दवा है वो उसको डालें और इस्तेमाल कर लें। तो ये एक मेरी आज आपसे टिप है कि ये उसकी अफादियत जो है वो बढ़ जाएगी और वो आपको न सिर्फ पुरसकून नींद देगा और बल्कि आपकी जो सांस की या गले की जो नाली हैं उनमें से भी रेशे को साफ करके बाहर निकाल देगा और आप इस मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बेहतर महसूस करेंगे। शुक्रिया।